ये सोचा है कभी एक स्पीकर असल में आवाज कैसे बनाता है? चलो आसान भाषा में समझते हैं। स्पीकर के नीचे होता है एक मजबूत चुंबक जिसके बीच में एक छोटा सा छेद होता है। इस चुंबक के ऊपर और नीचे लगे होते हैं धातु की प्लेटें जिनके बीच एक पतली सी जगह बचती है। इसे कहते हैं टी आकार का आयरन। उस जगह के अंदर होती है एक लंबी कॉइल जिसे कहते हैं वॉइस कॉइल। ये कॉइल एक हीट रेजिस्टेंट सिलेंडर के चारों ओर कसी हुई होती है। जब बिजली इलेक्ट्रिक करंट इस कॉइल से गुजरती है तो ये इलेक्ट्रोमैग्नेट बन जाती है और जैसे जैसे करंट बदलता है वैसे वैसे इसका चुंबकीय क्षेत्र भी बदलता रिलेट्सता है। अब ये कॉइल जुड़ी होती है एक फ्लेक्सिबल डायफ्राम से, यानी वो हिस्सा जो हिलता डुलता है। जब कॉइल कांपती है तो डायफ्राम ऊपर नीचे हिलता है और वही डायफ्राम आसपास की हवा को धक्का देता है जिससे बनती हैं साउंड वेव्स, यानी वो तरंगे जो हमारे कानों तक पहुंचकर आवाज बन जाती हैं। स्पीकर में एक सस्पेंशन सिस्टम भी होता है जो डायफ्राम को आसानी से हिलने देता है और कॉइल की वायर भी लचीली होती है ताकि वो हिलते हुए भी नहीं टूटे। सीधी सी बात, बिजली का सिग्नल कॉइल को हिलाता है, कॉइल डायफ्राम को हिलाती है, डायफ्राम हवा को हिलाती है और आवाज हमारे कानों तक पहुंच जाती है। सिर्फ एक चुंबक, एक कॉइल, और ये हवा को ऐसे नचाती है कि गाना गाने लगती है। कमाल है ना?